हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्ज़ाम हेल्पर में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं जो आपका एनवीएस की भर्ती निकली थी 2022 के तहत जनवरी फरवरी में, उसका आखिरकार जेएससी का जो है रिज़ल्ट आ चुका है, सिलेक्शन लिस्ट आ चुकी है। अब उसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होगा, ये आपके जो थे डाउट्स थे, तो इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होने वाला है। तो आज दिन में ही मैंने एनवीएस जो जेएसए का हेडक्वार्टर है, या एनवीएस का जो हेडक्वार्टर कह लें दिल्ली में जो है, वहाँ पर कॉल किया था और उनके द्वारा जो रिप्लाई मिला है वो आप इस कॉल रिकॉर्डिंग के माध्यम से सुन सकते हैं। यहाँ पर देखिए, आपको एक कॉल रिकॉर्डिंग सुनाई दे रही होगी, ठीक है, थोड़ी सी है, तो आप सुन लीजिए, फिर मैं आपको जो है रिप्लाई देता हूँ। ठीक। हेलो हेलो। हाँ जी। सर नमस्ते सर। सर वो हाँ। 2022 वाला जीएससी का रिजल्ट कब आएगा सर? कौन सा, कब का? 2022 का वो जीएससी की टाइपिंग है ना, वो कब होगी सर? भैया वेबसाइट पे आएगा, जो भी आएगा, ठीक है, टाइम लगेगा, अभी वेट करो। अभी सर कितना, मतलब 2 महीने 1 महीने? भाई पता नहीं, क्या नहीं सकता, एक आध दिन में देखता रहा करो, वेबसाइट पे आएगा। ठीक। अच्छा ठीक है सर। तो दोस्तों, जैसा कि आपने रिकॉर्डिंग सुनी ही ली होगी, तो उनका कहना है कि अभी थोड़ा टाइम लगेगा और सारी चीज़ें जो है प्रोसेस में, जो भी कुछ होगा वो वेबसाइट के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि आज के ही दिन आपका असिस्टेंट कमिश्नर और एडीएमएन के इंटरव्यू की डेट आ चुकी है, तो आपका जेएससी की टाइपिंग है वो आप मान के चलिए सितंबर के लास्ट वीक तक आपको कुछ ना कुछ नोटिस देखने को मिलेगा। और जो आपका टाइपिंग है वो अक्टूबर के मंथ में होने के पूरे चांसेस हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा वो नहीं लेता है, वो 3 से 4 महीने लेता है। जब आपका एग्जाम वगैरह हो जाता है, रिजल्ट आने के बाद से, रिजल्ट आने के 28 जून को लगभग आपका रिजल्ट आता है, जून से जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, तो 4 महीने के अंदर वो आपकी टाइपिंग कराता है। तो अक्टूबर के महीने में आप मान के चलिए आपकी टाइपिंग होगी, और उससे 1 महीने या 25 दिन पहले आपको नोटिस देखने को मिलेगा कि ये नोटिस है, इस दिन आपकी टाइपिंग होगी। और लैंग्वेज चूज़ करने के लिए आपको ऑप्शन देता है, ठीक है, लास्ट ईयर भी दिया था, ठीक है। और ये चीज़ें थी। और इसके अलावा कोई डाउट है कि टाइपिंग कैसे होती है, स्ट्रोक, हाईलाइट वगैरह, सब आप इसके नीचे कमेंट कीजिए, और नेक्स्ट वीडियो में जरूर आपके जो क्वेश्चन होंगे जितने भी, उनके आंसर देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। और इससे पहले भी वीडियो बनाया था, उसमें बोली थी, क्योंकि अब मैंने आपसे बोला था कि डेली आपको एडविस से रिलेटेड वीडियो मिलेगा, तो मिलेगा, ठीक है। तो नीचे कमेंट कीजिए जो भी डाउट है, नेक्स्ट वीडियो में 100% क्लियर करने की मतलब कोशिश करूँगा, ठीक है। क्लियर अब होता है नहीं, पर कोशिश मैं पूरी करूँगा, ठीक है। चलिए, तो नीचे कमेंट करिए, जल्दी जाइए, कोई भी डाउट है आपका। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।